ठंडियाँ आ चुकी हैं और आप भी एड़ियों के अगर फटने से परेशान हैं तो आइए घर पे ही बनाते हैं एक अच्छी सी क्रीम। इसके लिए बस चाहिए 2 चीज़ें, एक मोमबत्ती और सरसों का तेल। मोमबत्ती के धागे को निकाल लेंगे और दोनों चीज़ों को गरम करेंगे। इसको तब तक गरम करेंगे जब तक कि इसमें से तेल में से धुआं न निकलने लगे। जैसे ही धुआं निकलने लगे गैस को बंद करके इसको ठंडा करके कहीं भी स्टोर करके रख लें। अप्लाई करते हुए अपने पैर को साफ़ करें। साफ़ करने के बाद इसको अप्लाई करें। 2 ही बार लगाने में आपको फ़ायदा समझ में आने लगेगा। ऐसे नए वीडियो के लिए सब्सक्राइब करें।